मैं आज आपको हेल्दी फ्रूट कस्टर्ड बनाना सिखाती हूँ। हेल्दी फ्रूट कस्टर्ड बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कस्टर्ड पाउडर, कटे हुए मेवे जिसमें आप अखरोट, बादाम, चिरौंजी या किशमिश भी डाल सकते हैं, कटे हुए फ्रूट्स, दूध और हम अलग से ठंडा दूध भी लेंगे 1 कप में, जिसमें हम कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और उसको अच्छे से हिलाएंगे। ये हम इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि इसमें दूध में डालते समय इसमें गुठलियाँ ना पड़े। इसको हम फ्राई पैन में दूध डालकर इसको हम गर्म करेंगे। जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता, बॉईल नहीं हो जाता, तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। अब ये हमारा दूध यानी कि मिल्क उबल चुका है, बॉईल हो चुका है। अब हमने इसमें जो दूध में कस्टर्ड पाउडर मिलाया था, अच्छे से मिक्स किया था, अब हम इसको दूध में डाल देंगे और धीरे धीरे इसको हम चलाएंगे। अब इसको हम धीरे धीरे चलाएंगे। इसमें हम डालेंगे शुगर। आप जितना मीठा खाते हो उसके हिसाब से इसमें डालेंगे शुगर और इसको हम अच्छे से चलाएंगे। अब ये अच्छे से इसमें शुगर को मिक्स करेंगे और चलाएंगे, धीरे धीरे चलाएंगे। अब ये हमारा मिक्स हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। गैस को ऑफ करने के बाद इसको हम गैस से उतार देंगे। अब ये हमारा कस्टर्ड तैयार हो चुका है। इसको हमने ठंडा कर लिया। अब हम इसको बाउल में निकालेंगे। बाउल में निकालने के बाद इसमें हम डालेंगे कटे हुए फ्रूट्स। जितना आप चाहें कोई भी फ्रूट्स डाल सकते हैं इसमें। आप अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें कोई भी फ्रूट्स डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे आप कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, जिसमें बादाम, चिरौंजी, किशमिश, आप चाहें कोई भी कुछ भी डाल सकते हैं। कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये आपका हेल्दी फ्रूट कस्टर्ड तैयार है। अब आप इसको चाहो तो फ्रिज में रखकर ठंडा या फिर ऐसे ही सर्व कर सकते हैं।